और एक दो दवाएं बताता हूं आपको, बहुत अच्छी। हमारे घरों में छोटी छोटी बीमारियां, जैसे सर्दी हो गई, जुकाम हो गया, क्या करें जी? तो बहुत अच्छी दवा हल्दी का दूध पियो, हल्दी का पानी पी लो, पानी बॉईल करो, हल्दी डाल के चाय की तरह से पी लो। हल्दी का दूध तो हम सभी जानते हैं, सर्दी ठीक करता है। खांसी हो जाए, सर्दी के साथ खांसी हो जाए, तो आदि माने अदरक का रस ले लो, थोड़ा पान का रस ले लो, दोनों बराबर मात्रा में मिलाओ, हल्का गर्म करो, शहद मिला के पी लो। ये खांसी को ठीक कर देता है, और खांसी के साथ सर्दी को भी ठीक कर देता है, और सूखी खांसी को भी ठीक करता है। कई बार खांसी ऐसी हो जाए किसी को कि खांसते खांसते चेहरा लाल पड़ जाए, वूपिंग कफ, चेहरा एकदम लाल, और खांसी शुरू हो तो रुके ही ना, 2-3 मिनट खांसते रहो। ऐसी खांसी में अदरक ले लो आदि, और उसको भून लो, आग में भूनो। आग जलाओ गैस बर्नर पे, उसमें अदरक को चिमटे में पकड़ के भून लो। जब वो भुन गया तो उसको हल्दी में डाल दो, हल्दी पाउडर, पिसा हुआ हल्दी, तो हल्दी उस पे चिपक जाएगी, और वो हल्दी चिपका हुआ अदरक जैसे ही मुंह में रखोगे 1 मिनट में खांसी बंद हो जाएगी, 1 ही मिनट। इतनी बढ़िया दवा। और एक दवा बताता हूं आपको अपने घर में खांसी की। अनार है ना, अनार, इसको गर्म करके खाओ। वैसे तो अनार ठंडा खाया जाता है, लेकिन अनार के दाने, इनका या तो रस निकाल लो, उसको गर्म करके पी जाओ, खांसी ठीक करेगा, या अनार के दानों को गर्म करके खा लो चबा के, तो भी खांसी ठीक करेगा। और एक अच्छी दवा है अपने घर में, ये जो काली मिर्च है, गोल मिर्च, इसके 2 टुकड़े मुंह में रखो पीस, और चूसना शुरू करो, खांसी एकदम बंद करता है। दालचीनी का टुकड़ा मुंह में चूसना शुरू कर दो, खांसी बंद कर देता है।